हाँ, मैं पड़ी रहती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं काम नहीं करती। आपको लगता होगा मैं काम नहीं करती, मैं काम करती हूँ। मैं अपनी पूरी कॉलोनी की चौकीदारी करती हूँ, काम करके खाना खाती हूँ। लॉकडाउन के बाद काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो पड़े रहते हैं। उनके बारे में कोई बात क्यों नहीं करता? मैं ही क्यों? काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कोई काम नहीं करते, पड़े रहते हैं। उनसे भी सवाल करो, क्यों पड़े रहते हैं वो? क्यों नहीं कोई काम करते? क्यों पड़े रहते हैं इंसान? आलस, कंफर्ट जोन से निकलते नहीं हैं बाहर, मोबाइल देखते रहते हैं और मोबाइल पर भी अच्छी चीज़ें नहीं देखते, गंदी चीज़ें देखते हैं। उनसे तो कोई क्वेश्चन नहीं करता। मैं ही क्यों?